क्या तुमने सोचा हमें जमहाई या उबासी क्यों आती है, जिसमें हमारा मुंह इतना बड़ा खुलता है कि उसमें कोई ब्रह्मांड देख ले। इसके पीछे बहुत ही मजेदार और साइंटिफिक कारण है, बताता हूँ। जब हम उबासी लेते हैं तो हम गहरी सांस लेते हैं, जो चेहरे की मसल्स को एक्टिवेट कर सिर में ब्लड फ्लो को बढ़ाती है, जिससे दिमाग का तापमान थोड़ा कम हो और ये बेहतर तरीके से काम कर सके। इसी वजह से जब हम थके हों, नींद आ रही हो या बोर हो रहे हों, तब उबासी और ज्यादा आती है। सबसे मजेदार बात तो ये है, जब हम किसी को उबासी लेता देखते हैं तो हमें भी उबासी आ जाती है। इसे कंटेजियस याउनिंग कहा जाता है। इसका संबंध हमारे दिमाग के न्यूरॉन्स और एम्पैथी से होता है। अगली बार जब आपको उबासी आए तो समझ जाइए अब इंजन गर्म हो चुका है और इसे ठंडा करने की जरूरत है। और अगर इस वीडियो को देखते देखते आपको उबासी आ गई तो इसकी वजह मैं नहीं, आपका अपना दिमाग है। जिसको उबासी आई वह कमेंट में यस लिखे। प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।